ये BMW X1 कार है। इस कार का भी दोनों इंजन फाउंडेशन चेंज किए क्योंकि इसमें फाउंडेशन में साउंड आ रहा था, इंजन में अच्छा खासा साउंड हो रहा था। अभी आप देख सकते हैं रोज करने के बाद में ये जो नीचे सिल्वर सिल्वर दिख रहा है ये इंजन फाउंडेशन होता है। ये राइट साइड का है, अभी आपको लेफ्ट साइड का दिखाएंगे। ये जो दिख रहा है ये इंजन फाउंडेशन है। अभी दोनों इंजन फाउंडेशन चेंज कर दिए हैं तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। जो गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन आ रहा था वो वाइब्रेशन खत्म हो चुका है कार का।